नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फार्मीज में। मेरा नाम चौधरी। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप के बारे में। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो ये हमारे पास में रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप जो कि सिप्ला कंपनी का, ये है हमारे पास में 100 ml और इसकी MRP है 111 रुपये। तो सबसे पहले हम जान लेंगे कि किन किन लक्षणों में हम इसे देते हैं, मतलब क्या समस्या होती है जिसमें हम इसको देते हैं। तो जिन लोगों को सूखी खांसी चलती है या ठसके आते हैं या फिर रिपीटेटेड कफ होता है, मतलब कि लगातार खांसी आ रही है या फिर एलर्जी हो रही है, एलर्जी सिम्टम्स में देख ले कि छींकें आ रही है, नाक में से पानी आ रहा है, ये सब जो एलर्जी सिम्टम होते हैं जिसमें एंटाहिस्टामिनिक ड्रग काम करता है। इसके बाद में नाक बंद हो गई या फिर कंजेशन की समस्या हो गई, तो इन सब समस्या में हम इस सिरप का यूज़ करते हैं। अगर इसे कंटेंट की बात कर लें तो इसके अंदर मेनली दो कंटेंट है, क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट और अगला है डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड। तो पहले हम बात कर लेते हैं क्लोरफेनिरामाइन मेलिएट के बारे में। तो ये US FDA के द्वारा एक सेफ ड्रग बताया गया है जो कि एक एंटाहिस्टामिनिक ड्रग है। एंटाहिस्टामिनिक मतलब जो एलर्जिक सिम्टम्स होते हैं उसमें मदद करता है। एलर्जिक सिम्टम कैसे, जैसे छींकें चल रही है, नाक में से पानी आ रहा है, ये सब चीज़ों में हम इसे देते हैं। खुजली चल रही है और इसको लेने के बाद में एक समस्या ये होती है कि ड्राउजीनेस फील होता है व्यक्ति को, मतलब व्यक्ति को नींद आती है। ये सबसे इसका मेन लक्षण है। अगला अगर कंटेंट देखें तो है डेक्स्ट्रोमेथोर्फोन हाइड्रोब्रोमाइड। ये भी US FDA से अप्रूव्ड कफ सप्रेसेंट है जो कि 1958 में ही अप्रूव्ड हो गया था। ये एंटी टसिव है, मतलब जिन व्यक्तियों को ठसके आ रहे हैं उसमें काफ़ी मदद करता है। जो लोगों को कॉन्स्टेंट कफिंग हो रही है उसके अंदर ये बहुत मदद करता है। जिन लोगों को सूखी खांसी चलती है उसमें बहुत मदद करता है। अगर इसका मोड ऑफ एक्शन देखें तो हमारे ब्रेन में जो कफ सेंटर्स होते हैं उनका ये एक्शन रिड्यूस करता है, जिसकी वजह से वो खांसी सप्रेस होती है। ये इसका मेन मोड ऑफ एक्शन है। अगर इसके साइड इफ़ेक्ट की बात करें हम तो हो सकता है व्यक्ति को नोजिया हो, वॉमिटिंग हो, मतलब उल्टी ऐसा लगे, उल्टी हो जाए, या फिर लॉस ऑफ एपेटाइट, मतलब व्यक्ति को भूख ना लगे, या फिर व्यक्ति को हेडेक हो सकता है, मतलब सिर में दर्द हो सकता है। जब भी आप इस दवाई को लें तो इसके साथ में आप अल्कोहल कंज्यूम ना करें, या मतलब जो भी ड्रिंक में अल्कोहल हो उसको आप कंज्यूम ना करें। अगर डोसेज की बात करें तो बच्चों में आप इसको 5 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं और बड़ों में 10-10 ml दिन में 3 बार दे सकते हैं। और जब भी दे आप अपने डॉक्टर की एडवाइस से ही लें। तो ये था हमारा वीडियो रेक्सकॉफ डीएक्स सिरप के ऊपर। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। थैंक यू।